अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान बदर जावेद भट्ट और आप देख रहे हैं बीजेपी अपडेट्स। नाजरीन, एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आता है कसूर के एक इलाके कोट राधा किशन में, जहां पर एक 42 से 43 साल उम्र के दरमियान एक शख्स जो कि फैक्ट्री मुलाजिम है और ज़राए के मुताबिक नासिर जोया उसका नाम बताया जा रहा है, उस शख्स ने मुबैना तौर पर बिजली का बिल ज़्यादा आने पर, वो ज़्यादा कितना था जी, वो तकरीबन कोई 42 से 43 हज़ार रुपए के करीब उसको बिल आता है बिजली का, जिसकी वजह से वो पहले तो ज़राए ने हमें ये भी बताया कि उसने बहुत से चक्कर लगाए, जो बिजली तकसीम कार कंपनी थी कोट राधा किशन में वहाँ पर, और उसके बावजूद उसकी सुनवाई नहीं हो सकी और उसके जो बिल है वो दुरुस्त नहीं किया जा सका, जिसकी वजह से वो दिल बर्दाश्ता होकर उसने खुदकुशी की अटेम्प्ट की और जान की बाजी हार गया। क्या तफसीलात हैं इस हवाले से, इस खबर के हवाले से क्या तफसीलात हैं? हमारे साथ नुमाइंदा जो कोट राधा किशन में है, बड़े सीजन सहाफ़ी हैं, सवार खान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सवार साहब। जी वालेकुम सलाम। सवार साहब, मुझे सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, मुझे ये बताइएगा कि क्या वाकया पेश आया ये जो कसूर के नवाही इलाके कोट राधा किशन में। आप चूंकि कोट राधा किशन को कवर करते हैं और काफ़ी अरसे से आप वहाँ पे हर एक खबर पर नज़र रखे हुए हैं, तो ये क्या वाकया है, थोड़ा सा तफसील में बताइएगा। जी बदर भाई, ये कोट राधा किशन का नवाही इलाका था भुतनपुरा, जहाँ पर ये अफसोसनाक और दिलखराश वाकया पेश आया। नासिर जोया नामी जो शख्स था, जी जी। वो घरेलू हालात की वजह से काफी परेशान था और बिजली का जो बिल है उसे तकरीबन 42,000 रुपए जो है माह जून का आया, जिसकी वजह से उसने दिल बर्दाश्ता होकर जो है फंदा लगाकर छत से लटक कर जो है खुदकुशी कर ली। और नासिर जोया जो है वो एक फैक्ट्री वर्कर था और उसके 3 बच्चे थे। 3 बच्चे थे उसके? जोया जी 3 बच्चे थे और जो करीबो जवार में जो उसके हमसाए थे, उनका बताना है कि नासिर जोया के जो हालात हैं वो काफी दिनों से बहुत खराब थे और वो मुफलिस और गुर्बत के साए में जो है वो जी रहा था और उसने दिल बर्दाश्ता होकर ये है जो अपनी जान दे डाली। जी अच्छा, सवार भाई मुझे ये बताएं कि उसके बिल, अगर सोशल मीडिया पर वो वीडियो जो तस्वीर है उसके बिल की वो काफी वायरल हो रही है, तो उसके ऊपर कुछ महकमाना राइटिंग्स भी देखी जा रही हैं। उसने किस्तें करवाने की भी कोशिश की होगी, उसने जाहिर है कि कुछ वहां पे दाद रसी के लिए गया भी होगा, तो क्या ये बात कितनी हकीकत है कि उसने कोई तगोदो की वहां पर जाकर बिल को ठीक करवाने की कोशिश की होगी? जी बिल्कुल, यही बताया जा रहा है कि नासिर जोया ने मुतअद्दिद बार लेस्को जो सब डिवीजन है कोट राधा किशन, वहां पर वो बिल की इकसात के लिए और बिल के मतलब के कम करवाने के लिए भी वो काफी चक्कर लगाता रहा, लेकिन लेस्को की जानिब से भी उसे खातिर खा कोई दाद रसी उसके साथ नहीं की गई और उसे जो है 42,000 रुपए जो बिल माह जून का जो है उसे भेज दिया गया, जिसकी वजह से वो काफी परेशान था और उसने इंतहाई ये कदम उठाया और अपनी जान जो है उसने दे डाली। जी अच्छा सवार भाई, ये एक बड़ा इंतहाई दिल खराश वाकया है। आप सारा दिन रिपोर्टिंग करते हैं, फील्ड में होते हैं, कितने लोग डिस्टर्ब हैं इस वजह से, बिजली के बिल ज्यादा आ रहे हैं। आपकी कोई लेस्को हुकाम से कोई बात हुई, क्या कहना था उनका, क्यों उसका बिल इतना ज्यादा आया? हालांकि वो जिस तरह से आप बता रहे हैं कि बड़ी मुश्किल से गुजर बसर करता था, तो मेरा नहीं ख्याल कि उसके घर में कोई एसी या कोई इस तरह की चीज होगी जो उसका बिल इतना आया हो। देखिए जी, ये तो अब जो लेस्को के चीफ हैं या लेस्को सब डिवीजन एसडीओ या एक्सीएन है, वही इसका जवाब बेहतर दे सकते हैं कि आखिर उस गरीब बंदे को इतना भारी जो बिल है वो क्यों भेज दिया गया, जबकि उसके घर में ना तो कोई ऐसी चीज है, एसी है, ना कोई वाटर पंप है, कोई ऐसी इलेक्ट्रिक बड़ी चीज भी नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि ये लेस्को की एक बेहिसी और उसके साथ ये सख्त ज्यादती की गई है। एक गरीब बंदा जो 1,500 दिहाड़ीदार बंदा, उसको 42,000 रुपए एक महीने का बिल भेज दिया, तो ये मैं समझता हूँ कि इंतहाई जो है गलत बात है और इसी वजह से नासिर जोया ने दिल बर्दाश्ता होकर और वापदा के मुतअद्दिद बार चक्कर लगाकर और उसने अपनी जो है फंदा लगाकर खुदकुशी की है। अच्छा नासिर भाई, आखिर में मुझे ये बता दें, अब आपने उसके बताया मासूम 3 छोटे छोटे बच्चे हैं उसके, जाहिर है उसकी बेवा भी होगी पीछे, तो नासिर भाई मुझे सवार भाई ये बताइएगा, अब क्या उसके बच्चों की किसी ने कोई एक्शन लिया इसके ऊपर? कोई दाद रसी के लिए कोई हुकूमती नुमाइंदा आगे आया या कोई समाजी शख्सियत आगे आई, या फिलहाल जैसा चल रहा है उस चलने की बुनियाद पर छोड़ दिया गया इसको?
अभी तक तो बदर भाई ऐसा कुछ भी सामने नहीं आया है। बताया यही जा रहा है कि नासिर जोया के जो बीवी और बच्चे हैं वो मेके गए हुए हैं खानेवाल, हम्म। और नासिर जोया घर पर अकेला था जब उसने ये इंतहाई जो है कदम उठाया। उसके वालिद और भाइयों का यही कहना है कि नासिर के जो हालात हैं वो काफी खराब थे, और उसकी बीवी बच्चे जो है वो अपने मेके गए हुए थे। अभी तक ना तो कोई यहाँ के सियासी नुमाइंदे ने उनसे राब्ता किया है, ना कोई वापडा की जानिब से कोई इस तरह का कोई मतलब बिजली के बिल के हवाले से कोई बयान सामने आया है। फिलहाल तो ऐसी कोई भी बात जो है सामने नहीं आई है। जी बहुत शुक्रिया सवार आपके टाइम का। आप इंशाल्लाह हमें इस केस के हवाले से अपडेट करते रहिएगा। इंशाल्लाह दोबारा भी इसके ऊपर हम बात करेंगे। तो ये नाज़रीन एक ऐसा मसला मैं आपके सामने रख रहा हूं कि ये अब नागुज़ीर होता जा रहा है। मेरा लेस्को चीफ साहब से एक दर्दमंदाना अपील है, खुदारा आप अपने सब डिवीजन्स का अगर ऑडिट करें तो उसके अंदर देखें ना, उसके अंदर पूछा जाए कि ये इजाफी यूनिट्स क्यों डले। ये तो कंप्यूटराइज सिस्टम है सारा कुछ, अब तो हर चीज़ फिंगर टिप्स के ऊपर है। अब हमें जो ज़राए के मुताबिक खबरें मौसूल होती हैं, मैं कोई मेरे अपने अल्फाज नहीं है, ये लोग कहते हैं, हमें बहुत सारी शिकायत मौसूल होती हैं। आप सुबह से लेकर शाम तक ज़रा लेस्को के ऑफिस के बाहर खड़े हो जाए ना, आपको पता लगेगा कितने लोग जो है वो बिल ठीक करवाने के लिए आते हैं, कितने इजाफी यूनिट्स डाल दिए जाते हैं। आखिर क्यों ये इजाफी यूनिट डाले जाते हैं? यूनिट जाते कहाँ पर है? क्या कभी इसका कोई हिसाब मांगेगा लेस्को चीफ साहब? आप लोगों के घरों में छापे तो जरूर मारते हैं और बड़ी अच्छी बात है, खुशाइन बात है आप छापे मारे इनके घरों पर। जो लोग बिजली चोरी करते हैं हम उनके सख्त खिलाफ हैं, लेकिन हम उस सब डिवीजन के अफसर के खिलाफ हैं जो गैर जरूरी यूनिट्स लोगों के बिलों के अंदर डाल के लोगों को भेज रहा है। उनका एहतसाब कौन करेगा? उनका एहतसाब मैं करूंगा? अदालतें करेंगे उनका एहतसाब? उनका एहतसाब आपको करना है लेस्को चीफ साहब, आप करेंगे उनका एहतसाब। आपको देखना है, आप सरबराह हैं इदारे के, आपने आंखें मूंदी हुई हैं। वजीर आला साहब आप देखें इन चीजों को, वजीर आजम साहब, पानी बिजली के वजीर साहब आप देखें, कौन करेगा इनका ऑडिट? ये लोग शुतर बेमहार हुए हुए हैं, जिसके दिल करे जिसके बिल में यूनिट डाल देते हैं। मैं खुद इसका विक्टिम हूं, मेरे घर में 94 यूनिट का बिल 17,500 रुपए आया। मुझे जरा कैलकुलेट करके बता देना, जितने आपके टैक्सीज हैं वो डाल के जरा गिन के बता दें कि 17,000 बिल कैसे आता है। तो ये नाज़रीन मेरी आज की रिपोर्ट थी। मैं तो बड़ा दिल बर्दाश्त हूं, और खुदारा इसको कंट्रोल करे, वरना वो दिन दूर नहीं कि जब लेस्को के लिए लोग झोलियां उठाकर बददुआएं देंगे। फिर अल्लाह, इंशाल्लाह अगली वीडियो तक दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।